हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 30 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे कुछ कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेनी है। देखिए दोस्तों, अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ जो है किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, तो आपका ब्लूटूथ अगर कनेक्टेड है तो इसे आपको बंद कर देना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड भी आपका चालू नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, ये भी आपको बंद कर देना है। ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन जो है वो साइलेंट मोड पे एक्टिवेट नहीं होना चाहिए। ठीक है, साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे हटा देना है। ठीक है, एक चीज और चेक करने की, आपके मोबाइल फोन की जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है, डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग आपकी चालू नहीं होनी चाहिए। ठीक है ना, इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। तो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर आपकी ये चालू रहती है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है, ये चार चीजों में से अगर आपकी कोई भी एक सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है या फिर चारों ही चालू रहती है तो इन्हें आपको सेटिंग्स को बंद कर देना है। ठीक है ना, तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना, अब आपको कुछ और भी प्रोसेस में आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती तो आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा। ठीक है, इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का एक बार जो है स्पीकर हल्के हाथों से साफ कर लेना है। ठीक है, होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में जो है रेगुलर यूज करने से फोन को उसमें थोड़ी बहुत जो है धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगानी है। ठीक है ना, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल है वो डैमेज हो सकते हैं। तो हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सिस्टम होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सिस्टम है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड है सर्च, सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट लिखना है यहाँ पे। ठीक है, तो आपको नीचे की साइड है सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सिस्टम अपडेट के इस पेज में लेकर आ जाएगा। आपको नीचे की साइड ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। ठीक है, देखिए आपको अपने फोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते तब रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज और डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। ठीक है, पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर दीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों ये सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना यह है कि आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।